वेलकम फ्रेंड्स, स्वागतम दोस्तों। जब भी आपने हॉस्पिटल में डॉक्टर्स को देखा होगा तो उनमें से लगभग सभी डॉक्टर्स के गले में एक पाइप नुमा यंत्र लटका होता है। उस यंत्र के एक तरफ तो दो मेटल के पाइप होते हैं और दूसरी तरफ एक चकती होती है। जब भी कोई मरीज डॉक्टर के पास जाता है तो उस यंत्र के पाइप को वह डॉक्टर कान में लगा लेता है और जो चकती की सहायता से व्यक्ति की चेस्ट या पीठ को चेक करता है। यह यंत्र क्या है, इसी के बारे में पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे। हम जानेंगे जो इसके द्वारा व्यक्ति के किस किस अंग को चेक किया जा सकता है, उस अंग को किस प्रकार से चेक किया जाता है, कौन सी आवाज डॉक्टर को कान में सुनाई देती है और इसके अलावा के महत्वपूर्ण बातें। इस कारण से इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। डॉक्टर को इस स्टेथोस्कोप में किस प्रकार का साउंड सुनाई देता है जो प्रत्येक अंग में अलग अलग होता है। सबसे पहले हम हार्ट के बारे में जान लेते हैं। हार्ट के साउंड को जाने तो हार्ट दो प्रकार के साउंड निकालता है जिसमें लब तथा डब होते हैं। लब साउंड जब हृदय फैलता है तो निकलता है तथा डब साउंड जब हृदय सिकोड़ता है उस समय निकलता है। लब को हम फर्स्ट साउंड कहते हैं और डब को सेकंड साउंड कहते हैं। यह साउंड जब सुनाई देते हैं इसका मतलब है कि हार्ट स्वस्थ है। और हार्ट में यदि किसी प्रकार की समस्या है, हार्ट अस्वस्थ है, तो उसमें लब डब की साउंड की जगह मर मर इस तरह का साउंड सुनाई देगा। और यह साउंड जब सुनाई देता है तो डॉक्टर को लगता है कि उसके हार्ट में कुछ समस्या है, जिस कारण से उसे ईसीजी के लिए और अन्य किसी जांच के लिए फर्दर भेजा जाता है। दूसरा अंग जिसे स्टेथोस्कोप द्वारा चेक किया जाता है वह है लंग्स, जिसे हम फेफड़े कहते हैं। लंग्स में जब हवा अंदर लेते हैं तथा श्वास बाहर छोड़ते हैं तो उस समय एक साउंड आता है जिसे हम लंग्स साउंड कहते हैं। जब लंग्स स्वस्थ होते हैं, स्वस्थ अवस्था में होते हैं, तो उसमें तेज हाई पिच की श्वास अंदर बाहर जाने की ध्वनि सुनाई देती है जो लंग्स के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग हो सकती है। जब यह साउंड स्पष्ट सुनाई नहीं देता है, कुछ अवरोध आता है, गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है, तो यह कुछ बीमारी का संकेत है। ऐसा होने पर डॉक्टर मरीज को एक्सरे तथा स्कैन कराने की सलाह दे सकते हैं या उस गड़गड़ाहट की आवाज़ के बेस पे ही कुछ ट्रीटमेंट उन्हें दे सकते हैं। अगला जो अंग है वह है इंटेस्टाइन। इसी कारण से आपने देखा होगा कि जब बच्चा रोता है तो उसके पेट पे स्टेथोस्कोप लगाकर डॉक्टर द्वारा चेक किया जाता है। और इंटेस्टाइन के बारे में आप जानते ही हैं, एक प्रकार की पाइपनुमा संरचना होती है जो अंदर से खोखली होती है। इसमें पचा हुआ खाना पड़ा रहता है, धीरे धीरे मूव करता है। जब इंटेस्टाइन स्वस्थ होती है तो उसमें जो पानी के पाइप में जिस तरह की आवाज़ सुनाई देती है उस तरह की आवाज़ सुनाई देती है। इसका मतलब है इंटेस्टाइन स्वस्थ है। लेकिन यदि यह साउंड कुछ अलग तरह का लगे तो डॉक्टर को लगता है इंटेस्टाइन में किसी प्रकार की बीमारी है, उसमें सूजन आ गई है। तो उस साउंड के आधार पर मरीज को फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजा जाता है या कुछ ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो इस तरह से स्टेथोस्कोप के द्वारा हमारी आंतरिक अंगों की आवाज़ को सुनकर बीमारी को डायग्नोस किया जाता है।